क्या आपको भी यूट्यूब पर वायरल होना है तो ये ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट अभी डाउनलोड कर लो कुछ इस तरह। इनको डाउनलोड करने के लिए अपने क्रोम ब्राउजर में आ जाना है। अगेन सर्च बार में जाकर माई इंस्टेंट टाइप करना है। फिर पहली वाली वेबसाइट पे क्लिक करना है। यहाँ आपको सभी वायरल साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे।